अरे आज तो खाने में ओरियो बिस्कुट और दूध आया है। ये आज तो मैं दूध पी के मोटा हो जाऊंगा। चलो जल्दी से सारा दूध पी लेता हूँ। जल्दी से गिलास के ऊपर चढ़ जाता हूँ और ये मैं गिलास के ऊपर आ गया। अरे वाह यार, ये तो देखने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लग रहा है। चलो इसके अंदर ये बिस्कुट डालने वाली है। अब तो ये दूध और ज्यादा टेस्टी होने वाला है। चलो सारा का सारा दूध पी जाऊंगा। इस लड़की को पता भी नहीं चलेगा। ये अरे इस लड़की ने ये क्या कर दिया? इसने तो मेरे को भी दूध के अंदर डाल दिया। मेरा तो सर घूमने लग गया। अरे पागल लड़की, तू मुझे क्यों खा रही है? अबे ये क्या हुआ? यहाँ तो बहुत बदबू आ रही है। लगता है मैं इस लड़की के पेट में गिर गया। कोई तो मुझे बचाओ।